हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर नवीन अग्रवाल। मैं एक इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हूँ और गुजरात के वलसाड़ और वापी जिले में प्रैक्टिस करता हूँ। आज आपके लिए एक इंपॉर्टेंट और एक यूज़फुल टॉपिक, आज एक बहुत कॉमन और प्रैक्टिकल यूटिलिटी के टॉपिक के बारे में बात करेंगे। क्या लाउड नॉइज़ से या लाउड साउंड से हार्ट अटैक आ सकता है, या हार्ट की बीमारियां हो सकती है, या हार्ट पेशेंट्स के लिए वो डेंजरस है, इस बारे में बात करेंगे। आज तक मैंने किसी भी कार्डियोलॉजिस्ट को इस टॉपिक पर बात करते, डिस्कशन करते नहीं देखा, लेकिन पेशेंट्स को बड़ा कंसर्न रहता है कि हमारा पेशेंट पार्टीज़ में जाता है, डीजे वगैरह में अगर कहीं एक्सपोजर होता है, लाउड साउंड होता है, बेस वगैरह बहुत ज़्यादा होता है साउंड का, तो क्या उससे हार्ट अटैक आने का खतरा हो सकता है। सेकेंडली, या हम घर के आसपास रहते हैं, वहाँ आसपास कोई टेम्पल है, मस्जिद है, या कहीं पे लाउड स्पीकर वगैरह रहते हैं, या कोई मैरिज हॉल वगैरह है, वहाँ से साउंड आता रहता है, या कई बार कोई इंडस्ट्रियल एरिया के आसपास लोग रहते हैं, वहाँ से कंटिन्यूस साउंड आता रहता है, तो क्या हमारे हार्ट पेशेंट्स के लिए वो डेंजरस है, क्या कट ऑफ है उसके लिए, और किन पेशेंट्स को एक्चुअली उसके लिए वरी करने की ज़रूरत है, किन पेशेंट्स में एक्चुअली वो प्रॉब्लम हो सकता है, उस बारे में बात करेंगे। क्या एक्चुअली उसका मैकेनिज्म है, उस बारे में बात करेंगे कि किस तरह से एग्जैक्टली ये लाउड साउंड व्यक्ति की जान के लिए डेंजरस हो सकता है, हार्ट पेशेंट्स में खासकर, उस बारे में बात करेंगे। टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग और यूजफुल होगा, इसलिए इसे एंड तक देखें। जो लोग इस चैनल पर नए हैं उसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से हमें चैनल को कंटिन्यू करने के लिए मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश भाषा में देखना चाहते हैं उनके लिए रिसेंटली डॉक्टर नवीन अग्रवाल कार्डियो केयर इंग्लिश करके हमने चैनल स्टार्ट किया है। आप उस कंटेंट को इंग्लिश में भी वहाँ देख सकते हैं। ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम सारे वीडियोस हम वहाँ पे इंग्लिश में अपलोड करेंगे। आते हैं आज का टॉपिक पर। क्या लाउड नॉइज़ से हार्ट अटैक आ सकता है, क्या लाउड नॉइज़ हार्ट पेशेंट्स के लिए डेंजरस है? जवाब है हाँ। जवाब ये है कि अगर बहुत परसिस्टेंटली एक हार्ट पेशेंट को लाउड नॉइज़ का एक्सपोजर होता है, खासकर जहाँ वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है, अनबेरेबली लाउड म्यूज़िक है, या अगर डीजे वगैरह भी चल रहा हो, बास इफेक्ट वगैरह बहुत ज़्यादा हो वहाँ पे, और वहाँ पे थंपिंग सेंसेशन हार्ट को अगर महसूस हो रहा हो बार बार, तो धड़कन बढ़ सकती है, पैल्पिटेशंस हो सकते हैं, थोड़ा बहुत हार्ट अटैक होने का भी रिस्क हो सकता है। इसलिए हार्ट पेशेंट्स के लिए थोड़ा सा रिकमेंडेड है कि ऐसे जगहों पर सावधानी रखें। ऐसा होने से एक्चुअली होता ये है कि जब लाउड साउंड होता है बहुत ज़्यादा, और अगर 80 डेसिबल से ज़्यादा अगर साउंड का एक्सपोजर होता है, तो लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, कैटेकोलेमिन बढ़ जाते हैं, स्ट्रेस हार्मोन्स बढ़ जाते हैं, हार्ट अटैक आने का रिस्क बढ़ जाता है। बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन्स, कुछ स्टडीज़ ने ये भी शो किया है कि जो लोग 50 डेसिबल से ज़्यादा साउंड वॉल्यूम को एक्सपोज रहते हैं, उनका बॉडी में कॉर्टिसोल लेवल्स यानी एक ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हार्मोन है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक होने का रिस्क बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, और मृत्यु दर भी कई गुना बढ़ जाता है। तो कंटिन्यूसली भी जो लाउड साउंड को 50 डेसिबल से ज़्यादा अगर एक्सपोज है तो मृत्यु दर बढ़ सकता है। सडनली अगर किसी को 80 डेसिबल्स के आसपास का लाउड एक्सपोजर हो रहा है साउंड का, तो वो उसके लिए डेंजरस है। ट्रैफिक साउंड एक और बहुत बड़ा इशू है। कई बार आप ट्रैफिक जैम में फंस जाते हैं और वहाँ बहुत कंटिन्यूस लाउड वीडियोस चल रहे, लाउड गाड़ियों की हॉकिंग हो रही होती है, लोग कंटिन्यूस हॉर्न बजाते रहते हैं, उस समय भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस बढ़ जाता है, और वैसे टाइम भी लोगों को हार्ट अटैक आ सकते हैं। तो अगर आप वैसे टाइम पे गाड़ी वगैरह में भी है तो भी बहुत ज़्यादा साउंड से आपको बचना है, मन को शांत रखना है। उस समय आप मेडिटेट करके या कुछ करके अपने मन को शांत रख सके, कुछ मन में उच्चारण वगैरह करके अपने मन को शांत रख सके, या कोई मेडिसिन से मन को शांत रख सके तो अच्छा है, क्योंकि ऐसे टाइम पे थोड़ा सा ट्रैफिक नॉइज़ में भी हार्ट अटैक का रिस्क हो सकता है। ऑब्वियसली मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप ड्राइव कर रहे हो तो उस समय आप कोई सेडेटिव ले ले मन को शांत करने के लिए, तो ऑब्वियसली उससे एक्सीडेंट हो जाएगा और नुकसान उससे कई गुना ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन हाँ, ये है कि अगर आप बैक सीट ड्राइविंग कर रहे हैं और उस समय आप कहीं ट्रैफिक में फंस गए हैं जहाँ लाउड नॉइज़ हो रहा है कंटिन्यूसली, और आप हार्ट पेशेंट है, तो आपको उससे बचने का कोशिश करना चाहिए। इससे हार्ट की कुछ स्टडीज़ ने ये भी शो किया है कि जो ब्लड वेसल्स है वो कंस्ट्रिक्ट हो जाते हैं, सिकुड़ जाते हैं, वैसोडाइलेटरी इफेक्ट जो है नलियों का वो चला जाता है, जिसकी वजह से बॉडी में एड्रेनलिन वगैरह जो बढ़ता है और स्ट्रेस रिएक्शन जो ब्लड में आता है उसकी वजह से नलियाँ कंस्ट्रिक्ट हो जाती है, जिससे कि हार्ट अटैक आने का रिस्क बढ़ जाता है। एक और स्ट्रेस हार्मोन जिसे एंजियोटेंसिन 2 बोलते हैं, वो भी कॉर्टिसोल लेवल के साथ बढ़ जाता है, जो कि नलियों में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस करता है, नलियों में इन्फ्लेमेशन और सूजन को बढ़ाता है। इससे व्यक्ति को हार्ट अटैक आने का चांस बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, और ऑब्वियसली मेडिसिन लेने से ऐसे लोग को ज़्यादा फायदा होगा कि ब्लड प्रेशर लेवल्स उनका ठीक होगा, कम होगा, लेकिन डेफिनेटली इनको हार्ट अटैक आने का चांस काफ़ी गुना बढ़ जाएगा। कुछ स्टडीज़ ने ये भी शो किया है, ऑन एन एवरेज WHO की एक स्टडी थी जिसमें लगभग 5,34,000 पार्टिसिपेंट्स थे, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की स्टडी थी, और इन्होंने पाया कि लेबर क्लास वर्कर्स या जो लोग भी फैक्ट्रीज वगैरह में काम करते हैं उनकी एक स्टडी थी, और मेटा एनालिसिस किया कि ऐसे लोगों में जहाँ लाउड नॉइज़ का एक्सपोजर था वहाँ हार्ट अटैक का चांस, लकवे का चांस और हाइपरटेंशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होने का चांस ज़्यादा था। तो इसलिए ऐसे लोगों में प्रॉब्लम्स होने का चांस कई गुना ज़्यादा है।
इसमें उन्होंने ये पाया कि जो लोगों को 85 डेसिबल से ज़्यादा का लाउड नॉइज़ का एक्सपोजर है उन लोग को कंपेरेटिवली थोड़ा ज़्यादा रिस्क रहता है एज़ कम्पेयर टू जो लोग को ऑक्यूपेशनल एक्सपोजर थोड़ा कम लेवल का है। पर हाँ ये है कि अगर उससे कम लेवल का भी है तो भी आपको एटलीस्ट उसको कम रखना है, क्योंकि इस तरह के लोगों में 29% इंक्रीज रिस्क ऑफ हार्ट अटैक पाया गया था इस स्टडी में। तो अगर ऐसा भी है और थोड़ा लो लेवल का भी साउंड है तो भी आपको कंपेरेटिवली थोड़ा सा इसको ध्यान रखना है। ऐसे लोगों में नींद आने का प्रॉब्लम भी बढ़ जाता है, लकवे का चांस बढ़ जाता है, डायबिटीज़ का चांस बढ़ जाता है और इनफैक्ट कुछ स्टडीज़ ने ये भी शो किया कि वजन बढ़ने का चांस बढ़ जाता है, क्योंकि ऐसे लोगों को डिप्रेशन हो जाता है, एंग्जाइटी हो जाती है, हियरिंग लॉस हो जाता है, कान के पर्दे ख़राब हो जाते हैं क्योंकि वहाँ के जो सेल्स हैं वो डैमेज हो जाते हैं परमानेंटली लाउड नॉइज़ की वजह से। और इसकी वजह से लोगों का आइसोलेशन में रहने का प्रॉब्लम बढ़ जाता है, उनका वर्क का पैटर्न जो है वर्क कर पाते वो सब कम हो जाता है। और जो लोग को प्रीवियसली अगर इस तरह का एक्सपोजर हो तो उनको एक साइकेट्रिक डिसऑर्डर जिसे पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर बोलते हैं वो भी हो जाता है। इसमें मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि जो लोग ऑर्केस्ट्रा वगैरह के उसमें काम करते हैं या जो लोग भजन वगैरह करते हैं कंटिन्यूसली लाउड साउंड को एक्सपोजर उनका रहता है, उनको भी थोड़ा एहतियात बरतने की ज़रूरत है कि इस तरह का प्रोफेशन वगैरह ज़्यादा प्रैक्टिस ना करें, क्योंकि भजन वगैरह करने से भी लाउड साउंड उसमें रहता है। और उस समय क्या है जोश जोश में सब ठीक लगता है, लेकिन कई बार व्यक्ति को सडनली घबराहट, पैल्पिटेशन और हार्ट अटैक आना चालू हो जाता है वैसे केस में। तो अगर आप उस तरह की चीज़ों में भी, एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व है, भजन वगैरह चीज़ों में या ऑर्केस्ट्रा वगैरह में भी आप काम करते हैं, तो बेटर है कि उस तरह की चीज़ों को आप अवॉइड करें, क्योंकि इसमें थोड़ा जान का खतरा हो सकता है। एक और प्रॉब्लम ये है कि इंटरनेशनल कुछ स्टडीज़ ने ऐसा भी शो किया है कि ऑलमोस्ट कई हार्ट पेशेंट्स वगैरह ने ऐसा क्लेम किया है कि उनको मेंटल स्ट्रेस हो जाता है अगर उनके नेबर्स बहुत ज़्यादा लाउड हैं या उनके स्पाउसेस अगर बहुत ज़्यादा लाउड है और बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है, बहुत ज़्यादा चिल्ला चोट करते हैं, बहुत ज़्यादा लाउड वॉल्यूम प्रोड्यूस करते हैं, तो उनको भी मेंटल स्ट्रेस हो जाता है, जिसमें 33% लोगों को हार्ट प्रॉब्लम्स का इंसिडेंस बढ़ जाता है। कई लोगों ने क्लेम किया है कि उनके नेबर्स भी अगर लाउड हो तो वो अपने घर को एंजॉय नहीं कर पाते, घर का एनवायरनमेंट को एंजॉय नहीं कर पाते, उनका मेंटल स्ट्रेस लेवल बढ़ जाता है, डिप्रेशन लेवल बढ़ जाता है। और इसका इंसिडेंस बहुत कम नहीं है, ऑलमोस्ट 7 to 8% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन है यूके का। ये यूके में एक स्टडी की गई थी, उसके हिसाब से उन्होंने पाया था कि अगर नेबर भी आपका बहुत लाउड नॉइज़ करता है या लाउड म्यूज़िक सुनता है या लाउड बिहेवियर करता है तो आपको उससे भी साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स और हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है, तो आपको उससे भी थोड़ा बचने का कोशिश करना है। अगर ये सब चीज़ों से आप कंपेरेटिवली अगर बचते हैं तो कंपेरेटिवली हार्ट के प्रॉब्लम्स होने का चांस थोड़ा कम रह सकता है। 40 डेसिबल से ज़्यादा अगर किसी को लाउड साउंड का एक्सपोजर है तो वो स्लीप डिस्टर्बेंस या नींद आने में भी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इसमें भी एक चीज़ों को ध्यान रखने की ज़रूरत है कि अगर जिन लोगों को नींद आने का प्रॉब्लम है उनको भी लाउड साउंड से थोड़ा बचना है। 40 डेसिबल तो थोड़ा कंपैरेटिवली लोअर साउंड है, उससे ज़्यादा साउंड एक्सपोजर हो तो भी आपको नींद आने का प्रॉब्लम हो सकता है। इस टॉपिक में मैंने डिस्कस करने की कोशिश की कि नॉर्मली लाउड साउंड के एक्सपोजर से हार्ट पेशेंट्स को काफ़ी दिक्कत हो सकती है, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है, हार्ट अटैक का चांस बढ़ सकता है, बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ सकता है, स्ट्रेस हार्मोन्स बढ़ सकते हैं, नींद ना आने की प्रॉब्लम हो सकती है, एंग्जाइटी डिप्रेशन जैसे प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो आपको डेफिनेटली अगर लाउड साउंड का एक्सपोजर से आप बच सके तो आपको बचने का प्रयास करना चाहिए। खासकर अगर कोई ऑर्केस्ट्रा वगैरह में जा रहे हैं, म्यूज़िक के एक्सपोजर में, भजन मंडली वगैरह कर रहे हैं या ऐसे घरों में आप रह रहे हैं जहाँ आसपास कंटिन्यूसली लाउड साउंड का एक्सपोजर रहता है, कोई फैक्ट्री के पास रह रहे हैं, कोई मस्जिद मंदिर के पास रह रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको थोड़ा सा उससे बचने की ज़रूरत है। आपको थोड़ा सा हार्ट पेशेंट्स के लिए डेंजरस हो सकता है। मेरे चैनल का बेसिक पर्पज़ ये है कि हार्ट और हेल्थ से रिलेटेड साइंटिफिकली करेक्ट इन्फॉर्मेशन हम आपके लाते हैं, ताकि इस तरह के कंटेंट के लिए आपको भटकना नहीं पड़े, आपको जगह जगह डॉक्टर्स और फ्रेंड्स से रिलेटिव्स से डिस्कशन नहीं करना पड़े। डॉक्टर्स कई बार टाइम कंस्ट्रेंट की वजह से सारी चीज़ें नहीं बता पाते हैं और फ्रेंड्स और रिलेटिव से मिली हुई इन्फॉर्मेशन कई बार आधी से आधी गलत होती है, जिसको फॉलो करने से कई बार फ़ायदा होने के बदले नुकसान हो जाता है। हम चाहते हैं कि साइंटिफिकली करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास खुद ही अवेलेबल रहे, ईजिली अवेलेबल रहे, ताकि आप बीमारी को बेटर समझ सके, रिस्क फैक्टर्स को समझ सके और अपनी लाइफ को बेटर बना सके, अपने पेशेंट्स को बेटर मैनेज कर सके। यदि आपको हमारे चैनल का कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है तो वीडियोस को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आपको लगता है कि कंटेंट आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के लिए यूजफुल हो तो लिंक को उनके साथ शेयर कीजिए। यदि आपके कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशंस है जिसके बारे में आप चाहते हैं कि हम उन्हें डिस्कस करें या उन टॉपिक्स को हम फ्यूचर में कवर करें, तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम फ्यूचर में उन टॉपिक्स को कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं डॉक्टर नवीन अग्रवाल तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मेरे टॉपिक को फुल एंड तक देखा। उम्मीद करूँगा कि आपको इससे कुछ सीखने को मिला होगा। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें
ऐसा करने से हमें चैनल को कंटिन्यू करने के लिए मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। और जो लोग इस कंटेंट को इंग्लिश भाषा में देखना चाहते हैं उनके लिए डॉक्टर नवीन अग्रवाल कार्डियो केयर इंग्लिश करके चैनल हमने स्टार्ट किया है रिसेंटली। आप उस चैनल को सब्सक्राइब करके इंग्लिश स्पीकिंग व्यूअर्स के साथ लिंक को शेयर कर सकते हैं। थैंक यू।